आप अगर घर की बहू हैं, घर की लक्ष्मी हैं, घर की माताएं नारियां हैं, तो जरूर इस बात का विशेष ध्यान दें। अगर आप इस नियम का पालन करती हैं तो लक्ष्मी आपके घर में हमेशा निवास करेंगी। देखिए, घर में आपके बनाने वाले, रसोई घर में भोजन बनाने वाले आपने लगा के रखा है, कोई बात नहीं, रोटी चाहे कोई भी बना ले, लेकिन दाल सब्जी भाजी घर की माताओं को, घर की बहुओं को ही बनाना चाहिए। ये बात का आप विशेष ध्यान दीजिए।